अगर गाइस आप एक नॉर्मल ईयरफोन या फिर एक अच्छा खासा प्रीमियम क्वालिटी का ईयरफोन लेना चाहते हो, सो इस वीडियो में मैंने दो ईयरफोन्स बताए हैं। जो पहला है वो बोट की तरफ से है, बेस हेड 100 इन ईयर्स हेडफोन्स है विथ माइक है इसके। तो ये बेस का जो अपना बोट कंपनी का वन ऑफ द बेस्ट ईयरफोन्स है इतने कम प्राइस में। इसकी प्राइसिंग अभी अमेजोन पे 375 रुपीज़ पे मिल रहा है और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी है। सो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ कि अगर आपका बजट 500 के नीचे तो आपको डेफिनेटली इसके पे जाना चाहिए, बोट के ईयरफोन पे, जिसमें आपको ये माइक्रोफोन्स भी मिल जाता है। और मैं इसको पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ तो मेरा एक्सपीरियंस बहुत अच्छा है, कोई भी इश्यूज़ नहीं आया मेरे को। आप इसकी पूरी देख सकते हो कैसी बिल्ड क्वालिटी है। इसका जो पार्ट है वो प्लास्टिक से बना है लेकिन बहुत अच्छा है और कुछ भी ख़राब नहीं होता है, और इसके वायर्स भी बहुत अच्छे हैं। सो जो माइक है उसमें भी मेरे को कोई भी इश्यूज़ नहीं आया है। सो इसका मॉडल नंबर है 100 इन ईयर हेडफोन्स विथ माइक। सो बोट बेस ईयर्स से लिखा इसका नाम लिखा है, तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, आप इजीली जा रहा। और इसका जो कॉर्ड है वो भी बहुत अच्छे क्वालिटी से बना है, एकदम अच्छे से फिट हो जाता है, कोई भी इश्यूज नहीं है। हर एक फ़ोन से कंपेक्टेबल है ये JBL के ईयरफोन्स। सॉरी JBL का नहीं, JBL का मैं आगे बताने वाला हूँ, बोट के ईयरफोन्स। तो बोट ने बहुत कमाल किया है, मैं दंग रह गया था कि इतने सस्ते प्राइस में कैसे ये ईयरफोन्स आ सकते हैं। सो आप डेफिनेटली मेरे लिंक से जाके परचेस करना, या फिर आप अमेजोन से भी कर सकते हो। सो दोस्तों दूसरा है जो JBL का C150 ऐसा है। ये वन ऑफ द बेस्ट प्रीमियम ईयरफोन्स है जिसमें आपको जो वॉइस क्वालिटी है, बेस क्वालिटी है, वो सब बहुत अच्छी है कंपेरेटिवली। जो हमारा बोट का है, बोट भी बहुत अच्छा है, बोट भी बहुत सारे मामले में बहुत अच्छा साउंड प्रोड्यूस करता है, बेस भी अच्छा है उसका। लेकिन जो JBL का उसमें जो क्वालिटी है ना जो सुनाई देता है माइक से, अरे सॉरी ईयरफोन से, वो बहुत अच्छा प्रीमियम फील होता है। मतलब एज़ कम्पेयर टू बोट क्योंकि अराउंड 500 के नीचे, 400 के नीचे। तो ये देख सकते हो, ये थोड़ा अच्छा दिखने में ज़्यादा अच्छा ये लगता है मेरे को। JBL का C150 ऐसा है, और इसका जो ये कॉर्ड है वो गोल्डन है। आप मेरे ख्याल से अगर आपका बजट 700 तक है तो आपको डेफिनेटली JBL पे जाना चाहिए, क्योंकि इसकी जो साउंड की आउटपुट है वो बहुत अच्छी लगी है मुझे। क्लियर क्रिस्टल आता है उसका साउंड अराउंड ये बजट में, 1000 के नीचे, 700 के नीचे में। और ऐसे आपका बजट टाइट है, आपको यूज़ करना है 500 के अंदर, 400 के अंदर आ रहा है अभी तो आप डेफिनेटली बोर्ड पे जाए, आँख बंद करके जाए, बहुत अच्छा है। और उसके साथ ये सब डिटेल में पता है। तो दोस्तों इसकी दोनों की क्वालिटी बहुत अच्छी है, लेकिन जो JBL का मैंने यूज़ किया है ना, मैंने यूज़ किया दोनों मॉडल, एक C150 ऐसा आता है और एक C100 ऐसा आता है। तो दोनों मॉडल मैंने यूज़ किया था, लेकिन JBL के ईयरफोन के साथ ये प्रॉब्लम है कि 6 महीने के बाद, 6-7 महीने के बाद अपने आप कोई ना कोई लेफ्ट या राइट साइड का ख़राब हो जाएगा और आपकी वारंटी में आप उसको फिर से मंगा सकते हो। तो वैसे ही करके आप इसको यूज़ कर सकते हो। और बोट का अभी तक मैं यूज़ कर रहा हूँ लेकिन अभी तक ख़राब नहीं हुआ है, कुछ भी इशूज़ नहीं आया मेरे को। सो बोट के लिए इसको थम्स अप है। और तो दोस्तों यही था वीडियो में। अगर आप डिसाइड करना चाह रहे हो, आप कोई ईयरफोन लेने की सोच रहे हो, आपका बजट 500 के नीचे है तो आप डेफिनेटली बोट पे जाइए, और आपका बजट 700 तक है तो आप डेफिनेटली जाइए JBL के ऊपर। तो दोनों के दोनों ईयरफोन्स वन ऑफ द बेस्ट ईयरफोन्स मेरे को लगे, और जिसको मैंने पर्सनली यूज़ किया है और मैंने मेरे सारे फ्रेंड्स को रिकमेंड भी किया है। सो मेरे 2-3 फ्रेंड्स हैं, उसमें कुछ यूज़ करते हैं JBL का ईयरफोन और उसमें से कोई है जो बोट का यूज़ करते हैं। तो बोट वाला मेरे को मेरे एक दोस्त ने रिकमेंड किया था, और दोनों की क्वालिटी अच्छी है, दोनों अपने हिसाब से सही है। लेकिन देखा जाए तो कंपैरेटिवली बोट के जो JBL का है वो थोड़ा ओवर प्राइस लगता है, क्योंकि सिर्फ थोड़ा सा साउंड अच्छा है, बाकी सब ठीक ही है उसका। और जो इश्यूज़ मैंने, मेरे दोस्तों ने, 2-3 दोस्तों ने सेम इश्यूज़ फेस किया है कि इसमें होता क्या है कि आपका जो ईयरफोन्स है 5-6 महीने के बाद अपने आप एक ना एक साइड का ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से आपको वारंटी में उसके मंगाना पड़ता है। सो दोस्तों यही था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, और प्रेस द bell icon so you never miss a video.